तो लड्डू, आज तुम लोग को एक ऐसी इंटरनेट वीडियो दिखाऊंगा ना जिसको देख के तुम लोग की रूह कांप जाएगी। आंखों को संभाल के रखो और चलो क्रिंज को देखते हैं। क्या रे भिखारी, तेरे अंदर तमीज नहीं है? खुले में पाता जाता है। यहाँ पे लेडीज फुल की खा रही, उसी के सामने पात दिया। मुझे आज तक समझ नहीं आया कि इन लोगों के वीडियो में लाइक का बटन होता क्यों है, सिर्फ डिसलाइक का बटन होना चाहिए। अच्छा इस बार कभी खुले में पादना मत। मैडम जी, आपके अंदर इंसानियत नहीं है। तो छोटू आ गया फिर से 2 कौड़ी का ज्ञान पे। इन दीदी को भी अकल नहीं है छोटू। वीडियो इतनी तक ही थी। तुम लोग वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। मुझे किसी से हेट नहीं है, तो बाय बाय, टेक केयर गाइस। तब तक के लिए पीस आउट।